जब भी अपनी पेन ड्राइव ऐसे खराब होने के बाद फेंक देते हो, अब से बिल्कुल मत फेंकना। इसको सही करने का सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अपनी पेन ड्राइव को अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लो, देन सर्च करो कमांड प्रॉम्प्ट एंड इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करो। फर्स्ट कमांड यहाँ पे तो डिस्क पार्ट, देन यहाँ पे लिस्ट डिस्क। अब आपके सामने आपकी सारी डिस्क आ जाएंगी। मेरी पेन ड्राइव यहाँ पे 58 GB की है, जिसका मतलब है मेरी डिस्क 2 है, तो मैं यहाँ पे दूंगा सिलेक्ट डिस्क 2। द नेक्स्ट कमांड आपको यहाँ पे देनी है क्लीन की, एंड लास्ट कमांड है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी। इसके बाद आपके सामने ये फॉर्मेट वाली विंडो पॉपअप हो जाएगी। यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके इसको फॉर्मेट कर दो। दैट्स इट, आपकी पेन ड्राइव अब आपकी फाइल मैनेजर में दिखने लग जाएगी एंड आपकी जो खराब पेन ड्राइव थी वो अब सही हो चुकी है। तो इस रील को सेव कर